हाय गाइज, अल्टरनेटर नॉट चार्जिंग कॉमन प्रॉब्लम इजी सोल्यूशन। क्या है फ्रेंड, अगर आपका अल्टरनेटर चार्ज नहीं कर रहा फ्रेंड, आपका लो आइडल में थोड़ा कर रहा, हाई आइडल में नहीं कर रहा, तो इजी स्टेप बताऊंगा, आप ये चीज फॉलो करें, आप हमेशा खर्च से बच सकते हैं फ्रेंड। तो लेट्स गो फ्रेंड, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले हमारे चैनल पे आप नए हैं तो सब्सक्राइब करें फ्रेंड, सब्सक्राइब करें। ठीक है फ्रेंड, मैं वीडियो को स्टार्ट करता हूं। जैसे कि फ्रेंड, अगर अल्टरनेटर आपका प्रॉब्लम कर रहा है फ्रेंड, ये वार्निंग आए, तो सबसे पहले आप आपका बैटरी चेक करें, बैटरी आपका सुटेबल है, सही है, और आपका अल्टरनेटर में इनपुट पावर सब कुछ सब जा रहा है फ्रेंड। तो देखिए फ्रेंड, स्पेशल मैं आपको बताता हूँ, टोयोटा जो गाड़ी है, और अभी नया न्यू जनरेशन में जितनी भी अल्टरनेटर आ रहा है फ्रेंड, अल्टरनेटर का आगे देखिए एक बेरिंग होता है फ्रेंड। बेरिंग अगर आपका खराब हो जाएगा तो लो आइडल में तो आपका सही से थोड़ा बहुत चार्ज करेगा, अगर हाई स्पीड करेंगे तो क्या होता है, बेरिंग खराब होने से खाली पुली घूमता है बेल्ट से, और अल्टरनेटर को घूम नहीं पाता है, तो इसके लिए आपका चार्ज नहीं करता। सबसे पहले आप ये बेरिंग को रिप्लेस करें, पुली को, और ये अल्टरनेटर आपका सही हो जाएगा। तो ये वीडियो कैसा लगा फ्रेंड, कमेंट करके जरूर बताएं। इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग माय वीडियो।